आज आपका पार्टनर आपके साथ बात करने लगेगा और उसने आपको अनब्लॉक करना स्टार्ट कर दिया है। उसने जब तक आपको ब्लॉक करके रखा था तब तक आप बहुत ज़्यादा सैड थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे, बट कार्ड्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं कि वो आज या कल आपको अनब्लॉक करेंगे। कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिए, क्योंकि कार्ड्स वेरी पॉजिटिव सा आ रहा है। जहाँ से आप स्टक हो चुके थे, जहाँ से परेशान हो चुके थे, जहाँ से आपका रास्ता पूरी तरह से खत्म हो चुका है, अब स्टार्स आ चुका है, पेंटिकल्स आ चुका है, हैंगमैन का कार्ड्स दिखाई दे रहा है कि जरूर ना जरूर वो आपको कांटेक्ट करेगा। फीलिंग्स बढ़ रही है, थर्ड पार्टी जा रही है, ओके वो जरूर अनब्लॉक करेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए रीडिंग जरूर लीजिए।